तुम भाइयों। अबे उठ। हाँ, कौन है? हाँ? अरे कमलाकर, तू सो रहा है? डीजल इंजन चला रहा है? फ्री कॉन्सर्ट चल रहा है, मेरे साथ एंजॉय कर तू भी। अरे गली के कुत्ते भी एयर प्लग ढूंढ रहे हैं अभी, समझा क्या तू? अरे डॉक्टर ने बोला है मुझे डीप स्लीप लेने के लिए। हाँ, तू सोते हुए सीधा स्वर्ग में जाएगा और मुझे यहाँ नर्क में छोड़ के जाएगा क्या? हाँ, मुझे स्वर्ग में अप्सराएं मिलेगी। ले बेटा। अपनी शक्ल देखकर बात किया कर, मनुष्य कहीं। अरे जिसकी जैसी शक्ल वैसी आदमी बात करता है, समझी क्या? हाँ इधर देख। हाँ तेरी शक्ल तो एकदम मस्त लग रही है, इधर देख, इधर देख, एकदम मस्त। हाँ, मुझे क्यों मारा?